हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल गाइस। ये प्यार करने का यार कुछ मैडम अलग ये ही फूल स्टाइल आपके दिख लिए। रहा बंदे का यार। क्यों? पूरा वीडियो देखो, पकड़ो ना, बहुत ही प्रपोज मजा करना आने है वाला आपको है। नहीं भाई। पकड़ना, मुझे नहीं चाहिए प्रपोजल तुम्हारा। अरे पकड़ो तो सही, फूल पकड़ो ना। बेवकूफ हो क्या? नहीं चाहिए बोल रही हूँ। एक मिनट एक मिनट। अब पकड़ो ना। तरबूजे की तरह उड़ जाएगी खोपड़ी आपकी। पकड़ो। यहाँ बैठ के आई लव यू बोलो जल्दी मेरे को। जल्दी, अरे जल्दी आई लव यू बोलो। अरे ये क्या? बैठो ना, बैठो, आई लव यू बोलो। बोलो। आई लव यू। हाँ, खड़े हो जाओ। ये मैं बैग आपका पकड़ता हूँ। ठीक है, अब चलते हैं हम। नहीं तो ये चल जाएगी, इसको रख लूँ। अरे रख लो। हाँ ठीक। कौन हो आप मेरी? तो कौन हो आप बताओ। गर्लफ्रेंड हूँ। बाबू बोलो। बाबू।